गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो इस व्लॉग में हम लोग ट्रैवल करने वाले हैं, जैसा कि आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में। हम जाने वाले हैं पौंडीचेरी। So we are at Banaswadi railway station. So we have decided to take the most convenient and affordable option. That's to take train. We have booked tickets for Puducherry Express, which starts from Yeshwantpur, but we are boarding our train from Banaswadi, which is near to our home. तो गाइज आई एम वेरी एक्साइटेड। सो बस अभी ट्रेन में जाके सोना है, आराम करना है, और सुबह 7 AM पे है हमारा स्टॉप पौंडीचेरी। गाइज हाउस द जोश। हाय हाय लग नहीं रहा है, लग नहीं रहा है। हाउस द जोश। पहले ट्रेन में जाने दो। तो देखा कैसा वाला हाय है हमारे ग्रुप का जोश। व्हाट हाय। See you again Bangalore. Guys, a very good morning and अभी बज रहे हैं सुबह के 5:30 और हम बिफोर टाइम आ चुके हैं। ये सेकंड लास्ट स्टॉप है विलीपुरम और इसके बाद जस्ट पौंडीचेरी होगा। अभी हमारी ट्रेन पहुंची है इस स्टेशन पे। तो भी मुझे आसपास कोई बोर्ड भी नहीं दिख रहा पौंडीचेरी का, तो मतलब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं एग्जैक्टली कहाँ पे पहुँची हूँ। तो काफ़ी मतलब स्मूथ सा स्टेशन लग रहा है क्योंकि ये लास्ट स्टॉप था, तो सब लोग आराम से ही उतर रहे हैं यहाँ पे। एंड वेदर इज़ वेरी प्लेजेंट, गर्मी नहीं लग रही अभी तो। So around railway station you'll find many shops for two-wheeler rent. So we have booked our scooties like for 500 rupees per day. So the property where we are staying is right behind me. तो हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे रह रहे हैं। 2-3 रूम्स हैं वहाँ पे, हॉल है लेकिन प्रॉपर किचन वाला। दिस इज अवर स्कूटी। लेट्स राइड ऑन वेस्पा। तो गाइज अभी हम लोग ब्रेकफास्ट करने आए हैं कराईकल शेट्टीनाथ रेस्टोरेंट में। सो लेट्स चेक आउट देयर मेन्यू एंड देखते हैं कि ब्रेकफास्ट के क्या क्या ऑप्शन हैं यहाँ पे अवेलेबल। तो अभी बज रहे हैं अराउंड 9 o'clock, 9:15 टू बी प्रिसाइज। सो लेट्स सी व्हाट दे हैव टू ऑफर। प्लेन मसाला, प्लेन मसाला, प्लेन मसाला। अगर आगे दो। तो गाइज वी आर ऑल डन विद अवर ब्रेकफास्ट। तो खाया गया हमने डोसा, अलग अलग वैरायटी का, मज़ा ही आ गया। चटनी तो बहुत ही अच्छी थी और हमने एंड किया अपना ब्रेकफास्ट विद टी एंड कॉफ़ी। सो इफ़ यू आर स्टेइंग नियर द साउथ पौंडीचेरी यू कैन ऑल्सो विजिट दिस पर्टिकुलर रेस्टोरेंट एंड एन्जॉय योर ब्रेकफास्ट। तो इतना हैवी ब्रेकफास्ट करने के बाद हम निकल पड़े पौंडीचेरी की सैर पे। तो हमारे घर के पास ही था पैराडाइज beach. So there are two ways to reach to this beach. So either you can park your vehicles at Chennambur boat house and take a boat ride till this beach, or you can come directly via your two-wheelers as we did. So jo Paradise Beach है, it's kind of a private beach and you have to pay per person charges to enter this beach. Also यहाँ पे करने के लिए काफ़ी सारी वाटर एक्टिविटीज़ हैं that you can try. हे गाइस, तो फाइनली हम आ चुके हैं पैराडाइज बीच में। तो हमने अपनी स्कूटीज कर दी है बाहर पार्क एंड एज आई टोल्ड यू यहाँ पे हमें पैसे लगे हैं 70 रुपीज़ पर पर्सन, सेपरेट चार्जेस फॉर कैमरा एंड ड्रोन। एंड इस बीच में पूरी सिक्योरिटी है, गार्ड्स हैं, तो यू डोंट नीड टू वरी बट यू नीड टू टेक केयर एज ऑलवेज। तो हाँ, हम कर रहे हैं यहाँ पे चिल एंड एन्जॉय एंड द वेदर इज़ ऑल्सो सो प्लेजेंट बिकॉज ये टूरिस्ट वाला वेदर हो चुका है। 1 अक्टूबर है आज। लेट्स चिल।
हमने अपने पैर भिगो लिए मस्त बीच में। एंड अभी यहाँ पे लाइक देयर आर 3 डिफरेंट काइंड ऑफ फ्लैग्स। द रेड फ्लैग जोन, तो द गार्ड इज सेइंग यहाँ पे मत जाओ बिकॉज इट्स अ डेंजर जोन। सो ही सेइंग गो टुवर्ड्स देयर आर ग्रीन फ्लैग्स। So we are moving from this location and we are going towards that side. So follow me. So, guys, this beach is so well maintained. So, there are changing rooms that you find because you have paid for it, and there are plenty of other options like rain dance is also there. So, must एकदम पूरा beach में नहा सकते हैं, and then you can go for a rain dance, get a shower, change your clothes, and then eat good food. Hey guys, हमने बहुत ज़्यादा फन किया, अब लगी है बहुत ज़ोरों से भूख। तो हम आए हैं ये रेस्टोरेंट में जो है द फैट फिश करके। आई थिंक इसके काफ़ी ब्रांचेज है अक्रॉस गोवा। हे गाइस, तो हम लोग आ गए हैं सी से। हम हैं फैट फिश में। तो अभी हमने ऑर्डर कर दिया है। इट्स अ सेल्फ सर्विस रेस्टोरेंट ऑन द पैराडाइज बीच। तो बस अभी हम यहाँ पे अभी लंच करेंगे एंड देन हम चलेंगे वापस अपने घर पे। तो यहाँ से कुछ व्यू ऐसा है कि ऊपर से पूरा सी का व्यू आ रहा है एंड सारे ये शार्क्स दिख रहे हैं। इट्स काइंड ऑफ आइलैंड। तो इसके इस तरफ भी पानी है जो थोड़ा कम क्वांटिटी में है, इस तरफ तो पूरा सी है। एंड एम्बियंस इज क्वाइट गुड। तो गाइस, हम लोग हैं रॉक बीच के पास। तो हम काफ़ी लेट हो गए, तो 7 o'clock हो गया हमें, 7 PM बज गए यहाँ तक पहुँचते पहुँचते। तो विल बी जस्ट रोमिंग अराउंड एंड एंजॉइंग द नाइट लाइफ एंड देन विल गो टू सम कैफे नियर बाय। तो गाइज, आई एम नॉट श्योर व्हाट इज़ द इशू, बट पूरे पौंडीचेरी में इलेक्ट्रिसिटी कट चल रहा है। तो इस करके पूरे बीच पे बिल्कुल भी इलेक्ट्रिसिटी नहीं है और सिर्फ कहीं कहीं प्लेसेस पर इलेक्ट्रिसिटी है। तो अभी भी स्टिल हम लोग रॉक बीच में साइड पे चल रहे हैं। हम देख रहे हैं अलग अलग इवेंट्स हो रहे हैं। गाइज, मैंने तो इस कैफ़े के बहुत चर्चे सुने थे। कैफ़े फेस आर्ट करके है ये कैफ़े, और अभी ये बंद हो रखा है। कितना टाइम हो रहा है? 8:47।
सो 8:47 पे पूरा अंधेरा है पौंडीचेरी में। यही थोड़ी स्ट्रीट है जिसमें थोड़ी बहुत स्ट्रीट लाइट दिख रही है मेरे को। तो फाइनली इतनी स्ट्रगल के बाद एक जगह हमें इनवाइट किया गया है। तो ये है लेक क्लब जो है रॉक बीच के वे में। तो पहला ही दिन था पौंडीचेरी में, लेकिन रात को कुछ ऐसा हुआ कि लाइक वहाँ से सामने से हम आ रहे हैं, वहाँ पे हमें बंद कर दिया था, जाम लगा हुआ। और अब इधर आए तो यहाँ पे भी बंद कर रखा हुआ है। एमएलए आ रखे हैं आप। सो बात है लगभग कुछ रात के 10 बजे की। तो जो पौंडीचेरी की जो लोकल लोग थे, दे वेंट ऑन अ स्ट्राइक अगेंस्ट देयर इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड बिकॉज वहाँ पे 2-3 दिन से लाइट नहीं थी। And they have blocked main roads across the white town, and we got stuck between two roads and we were unable to go anywhere. And finally, after hassles of 2 hours, we were able to get out of that strike safely. And this marks the end of our day 1 in Pondicherry. So guys, if you like this video, please do like, share and subscribe to my channel, and stay connected to watch the next episodes on the Pondicherry vlog. Till then, take care, tata and bye bye. Meet you in the next vlog.